हेलो, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे पेशेंट ऐसे आते हैं जिनकी खांसी काफ़ी दिनों से रहती है और जो खांसते-खांसते परेशान हो चुके हैं और उनको खांसी कई महीनों से ठीक नहीं होती है। तो वो लोग परेशान हो जाते हैं, अंग्रेज़ी दवा खा के, यूनानी और भी बहुत सारी दवाएं खा के परेशान हो जाते हैं, लेकिन उनकी खांसी सही नहीं होती। तो वो मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि कोई ऐसी दवा दीजिए कि मेरी ये खांसी जल्द से जल्द अच्छी हो जाए। तो दोस्तों, आज इसी टॉपिक पर मैं डिस्कस करूंगा कि इस तरह की खांसी क्यों नहीं ठीक होती। तो दोस्तों, यहाँ पर यह जान लेना ज़रूरी है कि खांसी कई तरह की होती है। आमतौर पर खांसी को हम 2 पार्ट्स में बांट सकते हैं, बल्कि 3 पार्ट्स में खांसी को बांट सकते हैं। ड्राई कफ, सूखी खांसी जिसे कहते हैं, लूज कफ जिसमें बलगम आता है, बलगमी खांसी होती है, और तीसरी एलर्जी कफ। और इन तीनों खांसियों में 2 तरह की सिम्टम होते हैं, जैसे एक्यूट सिम्टम और क्रोनिक सिम्टम। तो दोस्तों, आज मैं डिस्कस करूंगा क्रोनिक लूज कफ पर, पुरानी बलगमी खांसी पर। ये पुरानी बलगमी खांसी बहुत दिनों से लोगों को परेशान जिससे होती है। ये 3-3 महीने, 6-6 महीने तक ये खांसी सही नहीं होती, बलगम निकलता रहता है, खांस के लोग परेशान रहते हैं। सिरप, दुनिया का सिरप पी लेते हैं, एंटीबायोटिक खा लेते हैं और बहुत सारे घरेलू उपचार करने के बाद भी ये खांसी सही नहीं होती। तो इसका इलाज होम्योपैथिक में बहुत अच्छा है। मैं आमतौर पर सिम्टम के ज़रिए से कोई भी पुरानी खांसी हो उसका इलाज करता हूँ। इसलिए कि क्रोनिक खांसी में सिम्टम आपको देखना बहुत ज़रूरी है कि खांसी किस तरह की हो रही है और बलगम किस तरह का आ रहा है। अगर आप इस सिम्टम पर देंगे तो ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। तो अगर बलगमी खांसी है जिसमें कफ बहुत आता है, तो उसमें बलगम का सिम्टम क्या आ रहा है, अगर पतला आ रहा है, गाढ़ा आ रहा है, किस तरह का कफ आ रहा है, तो इस बेसिस पर अगर हम दवा देते हैं तो पेशेंट को बहुत जल्दी रिलीफ़ होता है और उसकी पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, इस वीडियो के आखिर में मैं कुछ और दवाएं बताऊंगा जो नज़ला ज़ुकाम खांसी जिनको बार बार होता है उसको रोकने की दवाएं भी बताऊंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़रूर आखिर तक देखिए और जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक शेयर करें। तो दोस्तों, पुरानी बलगमी खांसी भी आमतौर पर एक्यूट और क्रोनिक 2 तरह की होती है। तो एक्यूट कफ जो वायरल इन्फेक्शन होने के बाद अगर आपको खांसी हो रही है, उसमें बलगम आ रहा है, तो ये हफ्ते 10 दिन 15 दिन में अपने आप ठीक हो जाती है, या आप कफ सिरप भी लेते हैं तो वो ठीक हो जाती है। लेकिन यही खांसी अगर 15 दिन से ज़्यादा हो रही है तो फिर वो क्रोनिक लूज़ कफ इसको कहते हैं। तो क्रोनिक लूज़ कफ में खांसी बहुत ज़्यादा होगी, बलगम गाढ़ा निकलेगा, पतला पतला भी आएगा और चिपचिपा भी होगा। तो इसमें सबसे अच्छी दवा अगर शुरुआत करें तो 1 नंबर में मरसॉल आती है। पहली दवा मरसॉल है। मरसॉल का सिम्टम क्या आएगा? मरसॉल की खांसी लूज़ होगी, इसका बलगम हल्का वाटरी टाइप का होगा, गाढ़ा कफ नहीं होगा। जो हल्का बलगम आता है, पतले बलगम वाली जो खांसी होती है, जो बच्चे नाक से जिनके बलगम बहता रहता है, पतला पतला, पानी भी नहीं रहता लेकिन हल्का गाढ़ा कफ रहता है और खांसने में उनको मुंह से या नाक से बलगम आता रहता है। जो बच्चे होते हैं वो तो खांस से निकाल नहीं पाते, लेकिन जो बड़े होते हैं उनको अगर खांसने में वाटरी सेमी लिक्विड टाइप का अगर बलगम आ रहा है, रात में खांसी बहुत ज़्यादा होती है, नाक से भी पतला पतला बलगम आता है, प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, मुंह गला, आमतौर पर मरसॉल का सिम्टम यह है कि मुंह गला इसका तर रहता है, सूखा नहीं रहता। तर रहने के बावजूद भी इसको प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और इसकी खांसी रात में बढ़ती है। अगर इस तरह की खांसी है तो आप मरसॉल 30 सुबह दोपहर शाम 3 बार दें। दोस्तों, इसी तरह दूसरी दवा है एंटिमटाड। एंटिमटाड भी दोस्तों बलगम खांसी के लिए बहुत ही अच्छी है।
अगर सीने पे बलगम बहुत ज़्यादा है, घड़-घड़ आवाज़ आती है, जो छोटे बच्चे हैं जिनका सीना जकड़ा रहता है वो बलगम नहीं निकाल पाते, या वो बूढ़े लोग जिनकी उम्र 60-70 साल 80 साल हो गई है, उनके सीने में अगर बलगम है तो वो खाँस-खाँस के निकाल नहीं पाते, तो उनके लिए एंटीमटाड बेस्ड दवा है। सीने में गाढ़ा-गाढ़ा कफ है जिसकी वजह से सांस लेने में भी दिक्कत आती है और बहुत खाँसने के बाद भी कफ नहीं निकलता, लेकिन अंदर बलगम भरा हुआ है, तो इसके लिए एंटीमटाड बेस्ड दवा है। बच्चों को 1-1 बूंद 3 बार दें, बड़ों को 2-2 बूंद 3 बार दें। इसको 3-4 दिन दवा दें तो देखें आपको काफ़ी आराम मिले। जो बलगम जो जमा हुआ है वो धीरे धीरे बाहर निकलने लगता है। दोस्तों इसी तरह पल्सटिल्ला भी खांसी की बेहतरीन दवा है। पल्सटिल्ला का सिम्टम क्या आएगा? पल्सटिल्ला का जो कफ होगा, बलगम होगा, वो गाढ़ा गाढ़ा पीला होगा। जो बलगम पक जाते हैं एकदम गाढ़े गाढ़े आने लगते हैं, पीले पीले, अगर खांसने के बाद ज़्यादा हो रहा है, और ये खांसी बंद कमरे में ज़्यादा होती है, खुली हवा में जाने के बाद कम हो जाती है। पल्सटिल्ला का जो कफ होगा, खांसी बहुत ज़्यादा होगी, लगातार खांसी, खांसते खांसते पेशेंट को पेशाब तक हो जाता है, और गले में सुरसुराहट बहुत ज़्यादा होती है। गले में लगता है कि कुछ फंसा हुआ है, बलगम अटका हुआ है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। खांसते खांसते थोड़ा सा बलगम आता है या बहुत ज़्यादा भी बलगम आता है, तो ये अगर बलगम पीला गाढ़े कलर का आ रहा है तो पल्सटिल्ला इसकी बेहतरीन दवा है। पल्सटिल्ला का जो सिम्टम है, उसको प्यास बहुत कम लगती है, मुंह गला सब सूख जाता है, लेकिन फिर भी इसको प्यास नहीं लगती, और इसकी खांसी खुली हवा में जाने के बाद आराम मिलता है। इसी तरह काली बाइक्रोम भी पुरानी खांसी जो काफ़ी दिनों से हो रही है, अगर इसका बलगम बहुत ही गाढ़ा चिपचिपा है, जो चिपका हुआ रहता है, जो खांसने के बाद गाढ़ा गाढ़ा बलगम निकलता है और बहुत चिपचिपा होने की वजह से तार की तरह निकलता है, लंबे लंबे तार जैसे बलगम के हो जाते हैं, उस तरह के अगर बलगम आ रहा है, और अगर ये साइनस की तकलीफ़ है, नाक बंद है, या सर में दर्द है, गले में बलगम फंसा हुआ है, या सीने में बलगम फंसा हुआ है, निकल नहीं पा रहा है, खांसने से गाढ़ा गाढ़ा, और जैसे धागा जैसे लंबा खींच देते हैं उस तरह के बलगम लंबे लंबे आ रहे हैं, थूकने के बाद ही मुंह में लटकता रहता है बलगम, तो ये सिम्टम आप ज़रूर ध्यान दें, ये काली बाइक्रोम का है। तो इसको भी आप 30 सुबह शाम करके 2 बार दें, बच्चों को भी 1-1 बूंद 2 बार दें। इसी तरह ब्रायोनिया भी अगर बहुत दिनों से खांसी हो रही है तो उसमें ब्रायोनिया भी बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपकी हिस्ट्री में आपने कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम या ठंडा आपने लिया है, उसके बाद अगर खांसी हो गई है, खांसने के वक्त आपको सीने में दर्द होता है, गले में दर्द होता है, और ब्रायोनिया की खांसी भी कमरे में बहुत ज़्यादा होती है, बंद कमरे में, अगर उसको खुली हवा में जाता है या खिड़की दरवाज़ा अगर खोल दिया जाए, हवा आने से उसकी खांसी आराम मिलती है। ब्रायोनिया के पेशेंट को भी गर्मी बहुत लगती है, पसीना बहुत आता है, मुंह गला बहुत ज़्यादा सूखता है, बार बार उसको प्यास लगती है, और पानी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पीता है, तो ब्रायोनिया इसकी बेस्ट दवा है। ब्रायोनिया की खांसी काफ़ी दिनों से सिरप लेने के बाद भी कम नहीं हो रही है, एंटीबायोटिक खाने के बाद भी कम नहीं हो रही है, अगर खांसने के वक्त सीने में दर्द हो या सर में दर्द हो, जब भी वो खांसता है तो सर पकड़ लेता है, इतना तेज़ सर में दर्द होता है, तो ब्रायोनिया इसकी नंबर 1 दवा है। तो ब्रायोनिया को भी 2-2 बूंद 3 बार, और बच्चे अगर हैं तो 1-1 बूंद 3 बार दें। तो ये 5 दवाएं जो बताए मैंने, ये सिम्टम के अनुसार लें। उम्मीद है इसी से सारे केस कवर हो जाते हैं, खांसी आमतौर पे ठीक हो जाती है। अगर ये खांसी ठीक हो जाती है तो उसके बाद अगर रिकरेंसी है, बार बार अगर ये नज़ला ज़ुकाम बार बार होता है, खांसी बार बार होती है, तो उसके बचाव के लिए भी होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है। मैं यहाँ 2 दवाएं बताऊंगा, लेकिन दोनों दवाओं को सिम्टम के अनुसार लेना है।
दोनों दवा नहीं लेना ही है, आपको एक ही दवा लेनी है। जिस दवा का सिम्टम मिले उसी को आपको लेना है। और इस दवा को एक ही बार हफ्ते में एक बार लेनी है। 2-3 हफ्ते एक एक बार लेंगे तो इससे आपकी जो इम्यूनिटी है वो बढ़ेगी और खांसी दोबारा नहीं होगी। तो पहली दवा है ट्यूबरकुलिनम 200। अगर पेशेंट को ज़रा सी ठंडक लगती है, ज़रा सा ठंडा पानी पी लिया या डस्ट हो गई या धूल गर्दा हो गया, अगर उससे ये इसको खांसी आ रही है और गला इसका पकड़ लेता है, टॉन्सिल बढ़ जाते हैं, तो ये खांसी अगर गले से ज़्यादा है, गले में बलगम है, गले के टॉन्सिल की वजह से खांसी आ रही है, या नाक से या गले से, इसका असर नाक गले पे ज़्यादा होता है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है, बार बार रिकरेंसी होती है, तो ट्यूबरकुलिनम 200 हफ्ते में एक बार दें। इस पेशेंट को ठंडा बहुत ज़्यादा लगता है, ठंडक बर्दाश्त नहीं होती, दुबला पतला रहता है और इसको ठंडी चीज़ों से बहुत ज़्यादा एलर्जी है। तो इसको हफ्ते में एक बार दें, जिससे क्या होगा कि इसकी जो कोल्ड से लड़ने की ताकत है वो इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। उसी तरह दूसरी दवा है बेसिलिनम। बेसिलिनम भी बहुत ही डीप एक्टिंग दवा है, ये नोटसोड है। अगर पेशेंट को जब भी नज़ला ज़ुकाम होता है तो उसका सीना फ़ौरन जकड़ जाता है, सीने में बलगम फ़ौरन आ जाता है। अगर इस तरह का उसका सिम्टम है कि खांसी फ़ौरन सीने पे बलगम आ जाता है, सीने से बलगम निकलता है या नहीं निकलता है, ठंडी चीज़ों से अगर उसको ये इन्फेक्शन बार बार हो रहे हैं, तो बेसिलिनम 200 इसको भी हफ्ते में एक बार, कम से कम 3 हफ्ते एक एक खुराक करके 3 बार लें। तो बेसिलिन का पेशेंट को ठंडक कम लगती है, इसको गर्मी ज़्यादा लगती है और ये गर्मी से परेशान रहता है। इसकी खांसी जो है गर्मी से और ज़्यादा बढ़ती है और ठंडक में इसको आराम मिलता है। ये इसका ख़ास सिम्टम है। ट्यूबरकुलिनम को ठंडक से बहुत ज़्यादा खांसी होती है, इसका फ़ौरन इन्फेक्शन होता है, तो इसको आप ट्यूबरकुलिनम दें। अगर जिसको गर्मी ज़्यादा लगती है और सीना फ़ौरन जकड़ जाता है तो बेसिलिनम 200 हफ्ते में एक बार दें। तो दोस्तों, इन सब को आप इस्तेमाल करें तो पुराने से पुरानी खांसी आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगर इन सब को करने के बावजूद भी आपकी खांसी नहीं अच्छी हो रही है तो फिर आप मुझसे कांटेक्ट करें। मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले करके आप मुझसे भी इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। थैंक यू। बी हैप्पी, बी हेल्दी।